ठीक है ना। अब आपने आके यहाँ पे आ गए, फिर सीधा सर्किट टाइप को भी निकाल देना, सर्किट टेस्टर निकाल देना, बैक शू सेटिंग पे आ गए। इस पे आके आपने प्रेस कर दिया तो चले गए आप अपने पुराने प्रीवियस सेटिंग में। प्रीवियस सेटिंग में आते ही आपने सीधा बैग लगाया, लगाने के बाद आपने चालू कर दी।